अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं। मैं हूं डॉक्टर इहसानुल्लाह आमिर और आज हम डिस्कस करने लगे हैं खराटों को, स्नोरिंग को। इंतहाई पेचीदा मामला है, बिल्कुल सिंपल नहीं लेना चाहिए। खराटे ना सिर्फ एक ज़ाती या घरेलू मसला होता है बल्कि ये एक बीमारी भी है। ज़ाती या घरेलू मसला इस लिहाज से कि जो आपके साथ रहने वाले लोग हैं, आपके बीवी बच्चे हैं, वो इस अज़ियत को बड़ी देर तक बर्दाश्त करते रहते हैं। ये एक दो दिन का मसला नहीं, सारी ज़िंदगी का मसला होता है। कभी कभी तो इसकी इंतहा जो है वो तलाक होती है, इसलिए इस मसले को बड़ा सीरियस लेना चाहिए। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिए। आपको खराटों के मतलब इसको ख़त्म करने के लिए मैं आज इंतहाई ज़रूरी चीज़ें बताने जा रहा हूँ। व्यूज़, खराटे आम तौर पे आते क्यों हैं, इसकी वजह क्या है? जब हम गहरी नींद में सो रहे होते हैं तो होता क्या है कि ये गर्दन के जो पट्टे होते हैं या तालू के पीछे वाले, ज़ुबान के पीछे वाले जो पट्टे होते हैं वो बिल्कुल ढीले पड़ के हमारी सांस की नाली को ब्लॉक करना शुरू कर देती हैं, जिसकी वजह से खराटों की आवाज़ आती है। इसकी मिसाल मैं यूँ बयान करता हूँ कि अगर हम एक तेज़ रफ्तार गाड़ी में बैठे हुए हैं, अगर उसका शीशा थोड़ा सा खोल दिया जाए तो आवाज़ की शिद्दत जो है वो बड़ी ज़्यादा आपको मालूम होगी। हवा जो है बड़ी एक रफ्तार के साथ, एक आवाज़ के साथ अंदर आएगी। जो जो शीशा ज़्यादा खोलते जाएँ तो आवाज़ जो है वो कम से कम होती जाएगी। बिल्कुल इसी तरह जब सांस के रास्ते में कोई रुकावट पेश आती है तो वो खराटे जो हैं वो आना शुरू हो जाते हैं। खराटे जो हैं वो एक बीमारी भी हैं जिसको हम स्लीप एपनिया भी कहते हैं। ये खराटों की जो है वो इंतहाई शक्ल होती है। किसी लेक्चर में ये भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज हम जो आम नॉर्मल से खराटे हैं उनको ही डिस्कस कर रहे हैं। जब खराटे लेने वाला शख्स सुबह उठता है, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो मुकम्मल तौर पे दिमाग और जिस्म के दूसरे हिस्सों में नहीं पहुंच पाती, तो इंसान सुबह सुबह ही थका सा महसूस होता है, सुस्त और फ्रेश नहीं उठता, दिमाग भी थका थका सा रहता है, जिस्म भी थका थका सा रहता है। व्यूअर्स, चार ऐसी चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो कि खराटों को मज़ीद कॉम्प्लिकेट करती हैं। एक तो अगर गले के टॉन्सिल्स या गदूद बड़े हुए हैं तो ये भी टॉन्सिल्स और गदूद जो हैं ये भी खराटों को मज़ीद कॉम्प्लिकेट करेंगे। दूसरे नंबर पे अगर केरे या ज़ुकाम की शिकायत है, तो अगर मोटापे का आप शिकार हैं, तो अगर आप अल्कोहल का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, तो या अगर आपकी सोने की पोजीशन, लेटने की पोजीशन अगर बिल्कुल ठीक नहीं है, अगर आप बिल्कुल सीधा लेटते हैं, पीठ के बल लेटते हैं, तो इससे खराटे जो हैं वो ज़्यादा इंटेंसिटी में आते हैं। सांस लेने के रास्ते अगर तंग हैं, अगर आपकी एनाटोमी ही ख़राब है, तो ये भी इसकी एक वजह है। मार्केट में बहुत ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल हैं जिनकी इस्तेमाल से ये जो खराटे हैं वो कम से कम किए जा सकते हैं। कुछ डिवाइसेस मिलती हैं जो नाक के आगे या मुंह के रास्ते में इस्तेमाल की जाती हैं। नाज़ल स्प्रेज़ हैं, डायलेटर्स हैं, ड्रॉप्स मिलते हैं ऐसे, जो कि सांस की नालियों को खोल देते हैं, खराटे कम से कम हो जाते हैं। अगर मोटापे को कम किया जाए तो, या अगर सर्जरी से भी ये सांस की नालियाँ जो हैं वाइड कर दी जाएँ, तो मोटापे पे, ये खराटों पे काबू पाया जा सकता है। आज मैं आपको जो मेरा प्रोफेशन है, होम्योपैथिक दवाइयाँ मैं आपको जो बताने लगा हूँ, इतनी इम्पॉर्टेंट दवाइयाँ हैं। अगर आप इनको इस्तेमाल करेंगे तो ना सिर्फ खराटों से बल्कि मज़ीद जो इंसान की सेहत है उसको भी वो बेहतर करती हैं, कॉम्प्लिकेशंस पैदा नहीं करती। एलोपैथी दवाइयाँ आपको पता है एक मसले को ठीक करती हैं तो चार नए मसले क्रिएट करती हैं, जबकि होम्योपैथिक दवाइयाँ जो हैं रिएक्शन से बिल्कुल पाक होती हैं। सबसे पहले ऐसे मरीज़ जो कि पतले होते हैं, आजकल की जो सारी यंग जनरेशन है, पिज़्ज़े शवारमे बर्गर खाने वाली जनरेशन, रात को देर से सोने वाली जनरेशन के लिए जो खराटे लेते हैं रात को, नक्स वोमिका 200 पोटेंसी की एक खुराक रात को अगर ले ली जाए 3 महीने तक, तो खराटे बड़ी हद तक ख़त्म हो जाते हैं। ऐसे नौजवान जो मोटापे का शिकार हैं, जिनका जिस्म बादी वाला होता है, थोड़ा सा काम कर लें सांस फूल जाता है, पसीना आता है, उनके लिए एक दवाई है कैलकेरिया कार्ब 200।
अगर रोज़ाना की एक खुराक इस्तेमाल की जाए 3 महीने तक तो ये खराटों पे काबू पा सकती है। तीसरे नंबर पे वो औरतें जो मोटी हैं, लेथार्जिक हैं, मोटापे का शिकार हैं, जिनका ये हार्मोन जो हैं वो बैलेंस में नहीं है, जिनको मेंसेस के मसले होते हैं, उनके लिए पल्सटीला 200 की रोज़ाना की एक डोज ले ली जाए 3 महीने तक तो बड़ी हद तक इनके सारे मसले खराटों समेत ख़त्म हो सकते हैं। बूढ़े लोगों के खराटों के लिए और बूढ़े लोगों की दूसरी कमज़ोरियों को दूर करने के लिए एक दवाई है बराइटा कार्ब। 200 ताकत की रोज़ाना की एक डोज 3 महीने तक दें। आखिर में जो मैंने आपको बीमारी बताई है खराटों की, जिसे स्लीप एपनिया कहते हैं, जो लोग हर वक्त सोए रहते हैं, बैठे बैठे भी सोए जाते हैं, खराटे लेना शुरू करते हैं तो कभी खराटों की आवाज़ आने लग जाती है, कभी खराटे बंद हो जाते हैं, या खराटे लेते लेते अचानक उठ जाते हैं, उनको पसीना आ जाता है या दिल में कोई तकलीफ़ होने लगती है। इन सारी चीज़ों के लिए एक दवाई है जिसको हम ओपियम कहते हैं। 200 की रोज़ाना की एक डोज दी जाए तो ये स्लीप एपनिया वाली बीमारी भी काफ़ी हद तक ख़त्म हो सकती है। व्यूअर्स, आज की वीडियो थी ये खराटों के मतलब। नेक्स्ट इंशाल्लाह ताला आपकी खिदमत में नए टॉपिक के साथ हाज़िर होऊंगा। वीडियो को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। इंशाल्लाह ताला नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।